आप देख रहे हैं सत्ता विमर्श और मैं हूं किरण राय। अभी मैं जब आपसे बात कर रही हूं, अभी एक खबर आई है जो कि काफी चिंता का सबब है। दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के सर्वा यानी अरविंद केजरीवाल जो हैं, उन्होंने खुद को आइसोलेट कर लिया है। क्यों किया है? क्योंकि उनमें कुछ ऐसे लक्षण आए हैं जिससे उन्हें लगता है कि शायद वो कोरोना महामारी की चपेट में हैं। उनके गले में खराश है, गले में इन्फेक्शन है और उन्हें फीवर भी है। इस बीच हम ये भी बताना चाहेंगे कि लगातार हम देख रहे हैं कि वो पीसी कर रहे हैं, वो पीसी यानी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, पत्रकारों के सवालों का जवाब दे रहे हैं, बार बार मीडिया से मुखातिब हो रहे हैं और मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो कई वो हॉस्पिटल्स का दौरा भी कर रहे हैं। तो ऐसे ही कुछ उनके अंदर सिम्टम्स आए हैं जिसको लेके वो खुद को उन्होंने आइसोलेट करने की सोची है और अभी इसकी पुष्टि नहीं हुई है कि उनको कोरोना है या नहीं है, लेकिन एहतियातन उन्होंने ऐसा किया है क्योंकि हम जान रहे हैं कि दिल्ली के हालात कैसे हैं। दिल्ली ऑल टुगेदर जो है, पूरे हम देश के अगर डेटा की बात करें तो दिल्ली तीसरे नंबर पे है। मैं आपके सामने ये कुछ डेटास हैं जो मैं रखना चाहूंगी। दिल्ली में अब तक 28,936 जो है मामले वो संक्रमण के पॉजिटिव केसेस आए हैं, कोविड-19 पॉजिटिव। इसमें से 11,000 लोग ठीक हो चुके हैं और 812 की मौत हो चुकी है। तो ये है एक छोटा सा आंकड़ा दिल्ली का। दिल्ली पूरे देश में तीसरे स्थान पे है, महाराष्ट्र और गुजरात के बाद इसका नंबर आता है। हमने देखा कि किस तरह से अरविंद केजरीवाल जो हैं, उन्होंने आगे आके अपनी बातें रखी हैं। इस बीच हमने सोशल मीडिया में भी देखा कि उनको लेके काफी मीम बनाए जा रहे हैं। आजकल बहुत सवाल उठाया जा रहा था कि कहाँ है केजरीवाल। खैर, ये एक किसी भी एक स्टेट के मुख्यमंत्री के साथ ऐसा हुआ तो ये एक बहुत ही चिंता का विषय है और इसको हम इसी तौर पे लेना चाहेंगे और कामना करते हैं, ऐसी आशा करते हैं कि उनको कोविड पॉजिटिव वो ना निकले, कोविड-19 ना हो। देखते रहिए और सुनते रहिए सत्ता विमर्श।